अस्सलाम वालेकुम। ये टर्की ब्रीडर बर्ड्स अवेलेबल हैं, स्लॉटरिंग के लिए भी अवेलेबल है। कोई भी दोस्त भाई इंटरेस्टेड हो तो पांचों कलर हमारे पास मौजूद हैं। हलाल करने के लिए भी मिल जाएंगे, अगर किसी को ब्रीडिंग के लिए चाहिए होंगे तो ब्रीडिंग के लिए भी मिल जाएंगे। इसमें साल से लेके 2.5 साल तक के पीस है। मज़ीद मालूमात के लिए रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।